दोस्तों ये लड़का बबल को फुला रहा होता है, तभी लड़की उधर से लड़के से कहती है ये देखो। तभी ये लड़की एक छोटे से पाइप पर बबल वाला ग्लू लगाकर पाइप में फूंकती है तो बहुत बड़ा गुब्बारा बन जाता है और फिर उससे खेलने लगती है। तभी ये लड़की अपने बॉयफ्रेंड को चिढ़ाने लगती है। तभी लड़का जल्दी से भागकर अपने किचन में जाता है और अलमारी के अंदर से एक पैकेट जेली वाली कैंडी को बाहर निकाल लेता है। फिर एक प्याली में 4-5 जेली वाली कैंडी को निकालकर हीटर में गर्म होने के लिए रख देता है। तभी थोड़ी देर के बाद निकाल कर देखता है तो कैंडी पिघल जाती है। उसके बाद एक पाइप को लेकर के अपनी गर्लफ्रेंड के सामने बैठ जाता है। तभी ये लड़का जो करता है ना, वो देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। तभी लड़का कैंडी के लिक्विड में पाइप को डुबोकर फुलाता है तो बबल फूल जाता है और लड़का बबल